सरकार मौला अली रज़ियल्लाहु तबारक व तआला अन्हु व कर्रमल्लाहु तआला वजहुल करीम। आप फरमाते हैं कि सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के विसाले बाकमाल को 3 दिन गुजर चुके थे। आप फरमाते हैं कि हम लोग नहायत गमज़दा और मदीना तैयबा की फ़िज़ा नहायत सोगवार, कोई उस कोने में बैठा रो रहा है, कोई उस कोने में बैठा दरूद व सलाम पढ़ता है, कोई नमाज में मशगूल है, कोई तिलावत कुरान में मशगूल है। आँखों में सरकार दो आलम की तस्वीर और लबों पर रसूल का दरूद। क्या नक्शा और क्या आलम होगा, नाकाबिले बयान अल्फाज हैं ये। आप कहते हैं कि एक आराबी आता है, वो आराबी आके सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़े अतहर पर गिर पड़ता है, हुजूर के कब्र अनवर पर। अब ज़ाहिर है वो उस वक्त ऐसी तो नहीं थी जैसे अभी है, तो वो सरकार दो आलम के रोज़ा मुतहरा पर आके गिरता है, चीख मारता है, रोता है और आपकी कब्र मुबारक की जो मट्टी मुबारक है ना, वो उठाकर अपने सर में डालता है। अल्लाह अकबर। और निहायत वावेला करता है, निहायत रोता है अपने अपने आका के हुजूर, अपने मौला के हुजूर, और रो के कहता है कि या रसूल अल्लाह, आपने अल्लाह का पैगाम हम तक पहुँचाया, और अल्लाह का ये पैगाम हम तक पहुँचाया कि जब तुम अपनी जानों पे जुल्म कर लो तो मेरी बारगाह में आ जाओ। आपके अल्लाह ने ये फरमाया है कि अगर तुम अपनी जानों पे जुल्म करो तो मेरे हबीब की बारगाह में आ जाओ। तो या रसूल अल्लाह, अब मैं आया हूँ, अब आप तो दुनिया में नहीं हैं, आप तो अपनी लहद मुबारक में हैं। तो या रसूल अल्लाह, मैं आपके सामने अपने गुनाहों से माफ़ी मांगता हूँ अल्लाह से और तौबा इस्तिग़फ़ार करता हूँ। ये कहते हुए वो गश खाता हुआ रसूल करीम के रोज़ा अनवर पर तड़पता रहा और बिलकता रहा और अल्लाह के हुजूर ये अर्ज़ करता रहा। अल्लाह की शान ये देखिए, ये अल्फाज है मेरे पास, हज़रत मौला अली सरकार रावी हैं। आप फरमाते हैं दीगर सहाबा ने भी इसको सुना और हज़रत मौला अली फरमाते हैं मैंने भी इसको सुना कि सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कब्र मुबारक से आवाज़ आती है और हुजूर के रोज़ा अनवर से आवाज़ आती है। और इसके लिए अरबी अल्फाज हैं, पूरी रिवायत है, वो मैं पेश नहीं करना चाहता, सिर्फ तर्जुमा सुने। तो इबारत यूँ लिखी हुई है किताबों में, फ़नूदिया मिनल क़ब्र, के हुजूर के रोज़ा अतहर से आवाज़ आती है। मेरा सवाल है आपसे, ये आवाज़ किसकी थी? ये आवाज़ किसकी थी? हुजूर ये आवाज़ किसकी थी? लोग इसे कहेंगे जी कहानी है, किस्सा है। हुजूर मैं इसका इलाज करके बैठा हूँ, मैं आपके सामने वो चीज़ें पेश करता हूँ, मैं देखता हूँ कि इसका इनकार कैसे किया जाता है। अच्छा, कहते हैं कि सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़ा मुतहरा से आवाज़ आई कि चला जा, अल्लाह ने तुझे बख्श दिया है। अल्लाह, हुजूर कहाँ खाली गया, कहाँ खाली गया वो दीवाना। रसूल खुदा के दर अनवर पे जब उसने अपने अल्लाह के हुजूर तड़प के मदीने वाले की बारगाह अक़दस का वसीला दे के सरकार दो आलम को पुकारा, अल्लाह से बख्शिश मांगी, तो अल्लाह ने उसे खाली ना लौटाया। सरकार दो आलम के रोज़ा मुतहरा से आवाज़ आई कि जा, चला जा, तू बख्शा गया, तेरी बख्शिश हो चुकी, तुझे बख्श दिया गया। मेरा सवाल है कि ये आवाज़ किसकी थी? किसकी थी ये आवाज़? इस पर एक अलग तबसरा है, उस तरफ नहीं जाना। अच्छा, अब इस वाक़या के ये जो मैंने आपकी खिदमत में पेश किया, इसके मैं चंद हवाले आपकी खिदमत में पेश करता हूँ, लोगों को यकीन नहीं आता। ले जी, पहला हवाला मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ, तफसीर क़ुरतुबी मुतवफ़ा 671 हिजरी, उसमें ये वाक़या दर्ज है। अच्छा, तफसीर इब्ने कसीर मुतवफ़ा 774 हिजरी, इसमें एक और वाक़या दर्ज है जिसमें सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ख्वाब में आकर किसी शख्स को ये फरमाया कि इस शख्स की बख्शिश हो जाएगी, हो गई है। वो एक अलग वाक़या है, वो ये वाक़या हज़रत मौला अली वाला नहीं है, वो एक और वाक़या है। लेकिन ये है कि सरकार दो आलम के रोज़ा अतहर पर कि एक शख्स आता है तो उसकी बख्शिश के लिए सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने किसी दूसरे की ख्वाब में आके फरमाया कि इसको बता दो कि ये बख्शा गया है। अच्छा, ये दूसरा वाक़या है। तफसीर मदारिक अल मारूफ तफसीर नासफ़ी मुतवफ़ा 710 हिजरी, उसमें भी ये हज़रत मौला अली सरकार का वाक़या मौजूद है जो मैंने आपकी खिदमत में पेश किया। उसके अलावा तफसीर अल बहरुल मुहीत मुतवफ़ा 754 हिजरी, उसमें भी ये हज़रत मौला अली सरकार का वाक़या मौजूद है जो मैंने आपकी खिदमत में पेश किया। उसके अलावा तफसीर अल जवाहिरुल हसान मुतवफ़ा 875 हिजरी, उसमें भी वो दूसरा वाक़या कि ख्वाब में किसी दूसरे शख्स को कहा गया कि इसकी बख्शिश होगी, वो मौजूद है।
और सबसे बेहतरीन हवाला और करीब का हवाला तफसीर अल-कश्फ वल बयान मुतवफ़ा 427 हिजरी, इसमें ये हज़रत मौला अली का वाक़या जो मैंने आपकी खिदमत में पेश किया है। मेरा एक सवाल है कि 7वीं 6वीं हिजरी, 8वीं सदी हिजरी और 9वीं सदी हिजरी और 5वीं सदी हिजरी के मुफस्सिरीन और भी बहुत सारे हवाला जात मौजूद हैं अल्लाह ताला के करम से, जो मैं वक्त की किल्लत के पेश नज़र मैं वो पेश नहीं कर रहा, सिर्फ इन चंद हवाला जात पे आपकी खिदमत पे पेश करता हूँ। मेरा सवाल है कि सदियों में जितने मुफस्सिरीन मौजूद हैं सब का ये अकीदा है कि सरकार दो आलम की क़ब्र अनवर से आवाज़ आई। आज क्यों चंद लोगों ने इसके खिलाफ अकीदा कर लिया? ये बताएं कि इन्हें ये अकीदा किसने दिया? हमें तो अकीदा ये दिया है, ये हमारे पास है जी। हमने जो अकीदा अपनाया है वो यहाँ से अपनाया है। आप बताएं कि आपको ये अकीदा किसने दिया कि नबी सुनते नहीं है, मर गए, मिट्टी मिल गए, खत्म हो गए, कख नहीं उठे पे वट्टा है टेरी है। एक किने क्या ये अकीदे की बुनियाद पेश करें? हम अपने अकीदे की बुनियाद कुरान से पेश करते हैं, प्यारे नबी के फरमान से पेश करते हैं, और अल्लाह ताला के करम से उम्मत के तमाम मुहद्दिसीन, मुजतहिदीन और उलमा बड़े बड़े अल्लाह वालों के अक़वाल पेश कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारे नबी जिंदा हैं, गुलामों की सुनते हैं।